आइए आज हम बनाएंगे लौकी के मोमोज। हम लोग बारीक प्याज अदरक लहसुन को अच्छे से तेल में फ्राई करेंगे। उसमें कद्दूकस की हुई लौकी को डालेंगे, उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। उसमें थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च, विनेगर और सोया सॉस डालेंगे ताकि उसमें अच्छा टेस्ट आए। उसको हम अच्छे से फ्राई करने के बाद हम लोग मैदे को लेंगे, मैदे में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, उसका डो तैयार कर लेंगे, छोटी छोटी लोइयाँ बनाएंगे और जो हमने लौकी का पेस्ट बनाया है उसको उसमें फिल करेंगे और इस हाथ के साथ शेप देके हम उसको 10 से 15 मिनट स्टीम कर लेंगे और हमारे मोमोज़ बनकर तैयार हो जाएंगे। ये मोमोज़ खाने में बहुत ही ज़्यादा जूसी और टेस्टी है।